अरे यार, इस ट्राली को चलाने पर कितना मजा आ रहा है। अरे टॉमी बेटा, तुम कैसे गिर गए? अरे मम्मी, मैं ब्रेक नहीं लगा पाया इसलिए मैं गिर गया। मम्मी, तुम कहाँ जा रही थी? अरे टॉमी बेटा, मैं बाजार जा रही थी। अपना ख्याल रखना, मैं जा रही हूँ। ठीक है मम्मी, अभी मुझे बहुत सारा सामान लाना है, चलो चलते हैं। अब कोई नहीं है, इस औरत का सामान लूटने में मजा आएगा। ये ले। अरे टॉमी बेटा बचाओ। अरे मम्मी, तुम्हें क्या हुआ? अरे चोर चोर, पकड़ो इसे। तेरा वो हल नहीं करूंगा काट काट कर, जो तूने कभी सोचा नहीं होगा। भागी से। अब जाकर मम्मी को ये पर्स दे आता हूँ। अरे मम्मी, ये लो अपना पर्स। तुम्हें एक चोर ने मारकर तुम्हारा पर्स छीन लिया था। ठीक है टॉमी बेटा। दोस्तों, इस टॉमी के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करो।